हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करता हूं संतोष टेक्निकल हिंदी चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं किसी भी क्रोम ब्राउज़र में आप कोई भी वीडियो प्ले करते हैं और साउंड नहीं देते हैं। कोई भी ब्राउज़र में होता है, आपके फ़ोन में ऐसा कुछ सिस्टम हो जाता है जो कोई भी ब्राउज़र में जाने के बाद आपके फ़ोन में कोई भी वीडियो प्ले करते हैं या म्यूजिक प्ले करते हैं तो ये साउंड नहीं देता है। ब्राउज़र में, किसी भी ब्राउज़र में आपके फ़ोन में अगर वीडियो प्ले करने से साउंड नहीं देता है तो चलिए मैं एक सेटिंग बताने जा रहा हूँ। उस सेटिंग को ऑन करके आप अपने ब्राउज़र में भी साउंड सुन सकते हो। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारी वीडियो पहुँचे सबसे पहले आप तक। चलिए दोस्तों, तो चलते हैं अपने फ़ोन की ब्राउज़र में। क्रोम ब्राउज़र में जाने के बाद हम यहाँ टाइप करेंगे फ्री कॉपीराइट म्यूजिक। यहाँ मेरा पहले से सर्च किया हुआ था, मैंने सर्च कर लिया। चलिए दोस्तों, यहाँ से हम क्लिक कर लेते हैं रॉयल्टी फ्री म्यूजिक बाय बेनी साउंड। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ सब म्यूजिक आ जाएगा। हम किसी एक म्यूजिक को प्ले करके देखते हैं यहाँ हमें साउंड देखने को मिलता है या नहीं। तो चलते हैं, हम प्ले करते हैं एक म्यूजिक को। प्ले कर दिए हैं, यहाँ से कोई साउंड हमें सुनने को नहीं मिल रही है। तो देखा दोस्तों, कोई साउंड देखने को नहीं मिला। चलते हैं हम अपने फ़ोन की सेटिंग में, यानी कि क्रोम ब्राउज़र फ़ोन की सेटिंग में। यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे और सेटिंग पे क्लिक कर देंगे। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद हम जाएंगे यहाँ पे सेट सेटिंग में। सेट सेटिंग पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे हमें स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहाँ दिख रहा है साउंड। साउंड पर क्लिक करेंगे। साउंड पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हम अलाउ कर देंगे। यहाँ पे हम अलाउ कर देते हैं तो हमारा कोई भी ब्राउज़र का म्यूजिक जब भी ओपन करेंगे वो साउंड देने लग जाएंगे। चलिए दोस्तों, हम दिखाते हैं साउंड को सुना के। इसी तरह से आप दोस्तों किसी भी फ़ोन में ऐसे कुछ प्रॉब्लम आ जाने से आप ऐसी सेटिंग से अलाउ कर सकते हैं ताकि आप किसी भी फ़ोन में वीडियो ऑडियो प्ले कर सकते हैं, वहाँ भी सुन सकते हैं। चलिए दोस्तों, चलते हैं, मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में आपके साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।